बारिश में रोटी बन रही है। बारिश में रोटी पकाना बहुत ही मुश्किल काम। इतनी तूफानी बारिश है, बहुत ही तूफानी हुई। ये हमारा जो किचन का छपरा बना हुआ है, चारों तरफ पानी पानी आ रहा है और हमारी रोटियां जो है ना कुछ भीग गई हैं, कुछ रह गई है। ये देखिए जो सारा पानी आ रहा है, ये देखिए इधर से भी आ रहा है, इधर से भी आ रहा है, सारा चारों तरफ से पानी आ रहा है। जल्दी रोटी पका लें, ये ना छपरा हमारा गिर जाए। बहुत ही खतरनाक छपरा है। इसको सर्दी लगी हुई है, देखो बारिश में भीग के इसको सर्दी लगी हुई है। ये जो है ना गर्मियों में हाथ सेक रहा है ये लड़का। ये देखो ये पागल है ना। बस पता सर्दी लग गई है, हवा चल दिख रही है।